सो आज मैं अपने YouTube चैनल पे आपको कुछ दिखाने जा रहा हूँ। ये है माइक्रोटेक का यूपीएस जो कि मेरे कंप्यूटर के लिए था, लेकिन अब ये ख़राब हो चुका है। तो मुझे फ़िलहाल जानना है कि इसके अंदर ऐसा क्या इंस्ट्रूमेंट होता है या क्या कंपोनेंट होते हैं जिसकी वजह से ये मेरे को 1 घंटे का बैटरी बैकअप दे देता है। तो ये मेरे पास मेरा पेचकस है, इससे हम इसका आज लिटिल पोस्टमार्टम करने जा रहे हैं। तो ऐसा इसके अंदर होता क्या है कि मुझे ये जानना है कि जिससे मेरा कंप्यूटर चलता है काफ़ी देर तक लाइट जाने के बाद भी। चलो स्टार्ट करते हैं इसका पोस्टमार्टम। तो एक छोटा सा इसके अंदर ना 4 पैच दिए हुए हैं, 1 2 3 4। ये 4 पैच खोलने के बाद ही मुझे समझ आएगा कि इसके अंदर ऐसा क्या है क्या नहीं है। तो मैं आपको हर एक चीज़ दिखाऊंगा। तो ठीक है, शुरू करते हैं। तो चलो शुरू करते हैं इसके 4 पेज को खोलना, जो कि काफ़ी गहराई में है, जो मुझे दिखाई भी नहीं दे रही ठीक से। लेकिन ये मेरा मैग्नेटिक पेचकस है, इससे बात बन जाएगी। ट्राई करते हैं। आप मुझे कमेंट में बताना कि इसके अंदर क्या हो सकता है। मुझे तो पता नहीं, मुझे कोई आइडिया भी नहीं है। तो आप मुझे कमेंट में बताना, शेयर करना, और मुझे जो बताना इसके अंदर क्या होता है, ये किस तरह वर्क करता है। अगर किसी को यूपीएस की नॉलेज है तो मुझे कमेंट में बताना कि कैसे काम करता है, कैसे कैसे काम करता है। तो चलो इसका पेज खोलते हैं आज। तो मैं पेज, ओह ये देखो इसमें जादू है, चिपक गया, गिर भी नहीं रहे। तो जादू है इसके अंदर, जादू कोई मिल गया। वाह, चिपक गया। पेज 1 निकाल दिया मैंने इसका। अब पेज 2 की बारी है। तो डाला इसके अंदर, ये मैंने नट घुमाया, देखते हैं कब तक आता है बाहर। ये देखते हैं कब तक बाहर आता है। वाह, जादू, इसमें भी जादू है। तो यहाँ भी चिपक गया। किस्मत। ये लिखा मैंने दूसरा, ये मैंने निकाला इसका तीसरा पेज। भाई ये तो अभी आने कुछ हुआ है, आवाज आ रही इसके अंदर से नहीं। ठीक है, ये मैंने खोला। वाह देखो जादू, ये भी बाहर आ गया। तो यहाँ रखा। ये लास्ट पेज, देखते क्या आता है। भाई लास्ट नहीं आ रहा, बहुत ज्यादा ढीठ है। वाह, लास्ट भी आ गया। दिखाता हूँ मैं। ये देखो मैंने 4 पेज इसके निकाल लिए हैं। ठीक है, 1 मिनट। पेज के अंदर कुछ अजीब सा एक यूनिक सा डिजाइन है, देखो। आई होप आपको दिख रहा हो कि इसके अंदर कट है, देखो सब पेज में। तो अगर कोई इलेक्ट्रिशियन मेरी वो वीडियो को देख रहा हो तो बताना इसके अंदर ये जो पेज इसमें कट क्यों है, मुझे पता नहीं है, आप बताना। तो ये मैंने इसे खोल दिया है। अब देखते हैं कि ये कैसे और ओपन होगा। चलो देखते हैं। ये यहाँ से तो होगा नहीं। ओ भाई, ये क्या था, ये मुझे खुल के आ गया। बस देखते हैं इसके अंदर ऐसा क्या है कि ये, आई होप ना आपको दिख रहा हो इसके अंदर। देखो ये मतलब कुछ है, किसी को कुछ पता। ओ भाई, ये सामने आ गया। देखो इसके अंदर क्या होता है। ये शायद इसकी सर्किट प्लेट है, जहाँ से ये इसका यहाँ पे रखा है। ये ट्रांसफार्मर इसका, जिससे बिजली जनरेट होती है और बिजली घूमती है। इसका ट्रांसफार्मर है ये। ठीक है, और ये इसके सॉकेट है, जहाँ से हमें अपने प्रिंटर को या मॉनिटर को या लैपटॉप को पावर सप्लाई देनी होती है, ताकि लाइट चली जाए उसके बाद भी हमारा सीपीयू या लैपटॉप चलता रहे, शट डाउन ना हो। आई थिंक ये क्या है भाई। ओह, ये बैटरी है। ये 12 वोल्ट की बैटरी है, जिसपे हमारा पूरा सीपीयू रन करता है। और अगर इसके अंदर अगर आपको दिख रहा हो तो ये जो आपको प्लेट दिख रही है, इसे पीवीसी प्लेट बोलते हैं इसको। और ये जो आपको वायरिंग दिख रही है ना, ये वायरिंग ही हमारा सारा मैनिपुलेट करती है इस बटन को। और अगर और कमेंट कर जाए तो उसमें और तो ऐसा कुछ खास नहीं है कि मैं बताऊं।
लेकिन इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है वो ये है कि एक ट्रांसफार्मर होता है छोटा सा, एक बैटरी होती है 12 वोल्ट की, और बाकी कुछ वायरिंग्स होती है, कुछ कंपोनेंट्स होते हैं जो कि एक पूरे यूपीएस को बनाने में काम आता है। एक पूरा यूपीएस जब सेटअप तैयार होता है तो ये पावर सप्लाई करता है। अगर इमरजेंसी में लाइट आपकी चली जाती है तो इमरजेंसी में ये काम आता है, आपके सिस्टम को इतना चालू रखता है कि आप उसे शट डाउन कर सकें। मेरा तो मानना है आपको ये लेना चाहिए। मैं कंपनी रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि यूपीएस जो पूरा होता है वो सिर्फ इस बैटरी पे चलता है। सो मेरी वीडियो कंप्लीट हो गई। सो थैंक यू मेरी वीडियो देखने के लिए। आप मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आपको अगला वीडियो किसके ऊपर बनवाना है आप मुझे कमेंट कर देना, मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, थैंक यू।